तो हेलो गाइस, ये गाड़ी है टोयोटा की पेट्रोल 4 सिलेंडर गाड़ी है। तो ये उस्ताद जी बताएंगे इस गाड़ी में मिसिंग है। देखिए आप मिसिंग दिख रहा है, इंजन दरदर आ रहा है। तो इस मिसिंग को किस तरह चेक करा जाता है ये हमारे स्पेशलिस्ट बताएंगे। तो हम सबसे पहले कॉइल का इसका प्लग निकालेंगे यहाँ से 1 नंबर से। ठीक है, तो हम इसको निकाल के हल्का सा इस तरीके से ऊपर कर लेंगे। हाँ देखो देख रहे हैं कि वाइब्रेशन और बढ़ गई, वाइब्रेशन और बढ़ गई, मतलब कि वाइब्रेशन और बढ़ गई तो हमारा ये प्लग काम कर रहा था गाइस। ठीक है, अब नेक्स्ट पे चलते हैं। इसको कहते हैं 1 नंबर सिलेंडर, वो 2nd सिलेंडर है 2 नंबर सिलेंडर। यहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। इसको उतारा गाइस, कोई मिसिंग नहीं, जैसे ही पहली धड़धड़ाहट थी उतनी है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ी। तो मतलब कि इसकी कॉइल में दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कॉइल हमारी ये ख़राब है। इसी तरीके से हम बाकी भी इसी check तरीके करेंगे। से 2 चक्कर 3 फिर 4 सिलेंडर। तो इससे भी देखो गाइस और ज़्यादा बढ़ गई, तो ये काम कर रहा है हमारा। ये रह गया हमारा 4था सिलेंडर। ये बढ़ गई। इसमें भी काफ़ी रिस्पॉन्स आ गए, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसका मतलब ये सिलेंडर बिल्कुल ठीक है। हाँ, तो इसमें ख़राब कौन सा है सही? 1 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर, ये 3 सिलेंडर हमारा बिल्कुल ओके है। ठीक है, और ये जो 2nd नंबर का सिलेंडर हमारा, ये कॉइल हमारा ख़राब है। ओके। तो अब हमको निकालने इसको, की वजह से हमारे पास कोई भी इसकी रिस्पॉन्स नहीं आई। तो मतलब कि हमको ये रिप्लेस करना होगा दूसरा हमें ये वाला। 2 नंबर रिप्लेस कर। चलेगा गाइस, इसको रिप्लेस करने के बाद फिर आपको चेक करवाएंगे। ये कॉइल तो हम चेंज करेंगे ही 2nd नंबर का, लेकिन इसके साथ हम स्पार्क प्लग भी इसका चेंज करेंगे, क्योंकि हो सकता है इसका स्पार्क प्लग भी वीक हो गया होगा। तो इसकी वजह से ये कॉइल वीक हो गई है। तो उस्ताद जी हम ये कॉइल तो चेंज कर रहे हैं, ये तो हमारे कॉइल हम सिर्फ 2 नंबर का चेंज करेंगे। हाँ। स्पार्क प्लग हम इसका चारों चेंज करेंगे। ठीक है गाइस, ठीक है, ओके। तो बताओ उस्ताद जी, नई आ गई गाइस हमारे पास स्पार्क प्लग की ये कॉइल आ चुकी है हमारे पास। इग्निशन कॉइल हम इसे जैसे बोलते हैं। ये कॉइल आ चुकी है हमारे पास। ये न्यू वन है, ये ओल्ड वन है। हम ये लगा देंगे। गाड़ी हमारी ओके हो एक ही जाएगी। हमारी ख़राब थी, एक ही हम इंस्टॉल करेंगे। वैसे तो कंपनी बोलती है चारों लगाने के लिए, एक ख़राब हो तो भी आप चारों लगाना है, लेकिन हमारा एक ख़राब है तो हम एक ही लगाएंगे, क्योंकि 3 के पैसे वेस्ट नहीं करेंगे। चलो ये फिर लगाते हैं इसको ना। हमने चारों खोल के चेक कर ली थी, लेकिन चारों ठीक थी हमारी, फिर भी हमने चेक कर ली थी और इसके स्पार्क प्लग, लेकिन हमारे पास स्पार्क प्लग ओके है उस्ताद जी। हाँ, हमारा स्पार्क प्लग ओके है, हमारा मेन कॉइल ख़राब है। कॉइल ख़राब है, हम इस कॉइल चेंज कर देंगे। ठीक है, फाइनली गाइस हमने ये कॉइल नया डाल दिया। पुराना ये रहा, नया ये रहा। नया कॉइल डालते ही आप देख पा रहे हो, इंजन की तरफ दिखाइए भैया। देखिए बिल्कुल ही साइलेंट है ये, बिल्कुल ही जैसे पहले ऐसे काँप रही थी, इस तरीके से नहीं काँप रही, बिल्कुल साइलेंट है ये। तो ये हमारी गाड़ी हो गई है ओके। तो इसी प्रकार चेक करना चाहिए। जो हमने आपको मैनुअल तरीका दिखाया, आपको उसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर स्कैनर हो तो आप स्कैनर से पता कर सकते हैं। स्कैनर आपको प्रॉपर बता देगी कौन सा सिलेंडर ख़राब है। तो मैनुअल तरीका बेस्ट यही है। तो ठीक है, हमारी चैनल को, तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि हमें और क्या न्यू चेंज करना है, और आपको किस तरीके की वीडियो पसंद है, हम उस तरीके की वीडियो बना सकते हैं आपके लिए। तो थैंक यू, धन्यवाद।